तो मेरे नबी पाक ने फरमाया तो रब के बारे में जैसा गुमान करेगा अल्लाह भी तेरे लिए वैसा ही बन जाएगा। अल्लाह वैसा बन के तुझे नवाजेगा। अगर तेरा ये ज़हन बन जाए ना कि जो अल्लाह मुझे देगा वो मुझे ही देगा, तो अल्लाह तबारक व तआला सबसे बढ़कर तुझे ही अता फरमाएगा। लेकिन उम्मीद रब करी और उम्मीद रहमत की, उसके करम की, उसकी अता की। हाँ, एक पहलू जरूर सोच के रखना चाहिए इस मौजू पर। सारी दुनिया निकम्मा कह दे तो बेटा माँ बाप के नजदीक निकम्मा नहीं होता। बाप बेचारा एक गलती बच्चा करता है तो वो जाता है, दूसरी